ठंड के कारण कपकपी क्यों लगती है, आप जानते हैं नहीं? तो आइए जानते हैं। आमतौर पर सर्दियों के मौसम में गर्म कपड़े न पहनने के कारण कपकपी आती है। कपकपी आना मांसपेशियों की एक स्वचालित गति है। जब कपकपी आती है तो मांसपेशियां बहुत जल्दी फैलने और सिकुड़ने लगती हैं। हर बार जब मांसपेशियां सिकुड़ती हैं तो उनकी कोशिकाओं में अधिक खाद्य और ऊर्जा का व्यय होता है। इससे ऊष्मा पैदा होती है। इस प्रकार कपकपी आना शरीर की ऐसी प्रक्रिया है जिसमें मांसपेशियां सामान्य से अधिक हरकत करके शरीर को गर्म रखती हैं। अगर आप इस तरह का वीडियो देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।